पूसद तहसील में मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत बनाए गए डांबर रास्तों की गुणवत्ता पर सवाल खड़े हो गए हैं। हाल ही में बनी सड़क बारिश से बह गई, जिससे यह साफ हो गया कि निर्माण में घटिया सामग्री का उपयोग किया गया है। राज्य मार्ग 257 से ईसापुर तक बनाई गई इस सड़क का काम गजानन कंस्ट्रक्शन कंपनी द्वारा किया गया था। इसके लिए करीब 1.80 करोड़ रुपए खर्च किए गए थे। यह सड़क 22 फरवरी 2024 से 21 अगस्त 2025 तक के काल अवधि में बनानी थी, लेकिन ठेकेदार ने जल्दबाजी में और खराब तरीके से काम पूरा कर दिया। जोरदार बारिश के चलते सड़क का डामर पूरी तरह बह गया। ऐसे में स्थानीय नागरिकों में भारी नाराजगी है। नागरिकों का आरोप है कि ठेकेदार ने सड़क की गुणवत्ता की बजाय सिर्फ पैसों की बचत पर ध्यान दिया है। नागरिकों की मांग है कि इस ठेकेदार पर सख्त कार्रवाई की जाए और उसका नाम ब्लैक लिस्ट में डाला जाए। इसके साथ ही इस कार्य में सहभागी संबंधित अधिकारियों पर भी कार्रवाई की मांग की है।